मैं कहूंगी कहा है कि, और आप कहेंगे इरशाद। कहा है कि तू है तो लगता है कि है कोई, कि तू है तो लगता है कि है कोई जो मुझे चाह सकेगा। हाँ हूँ अल्हड़ थोड़ी, हाँ हूँ जिद्दी, तेरे होने से है कोई जो मुझे मना सकेगा। तेरी हरकतों में मेरी कितनी आदतों ने घर ढूंढा है, तेरे ना होने से लुट जाएंगी छतें कहीं। सपनों का है एक घर मेरा, सब कहते हैं घर ऐसा सपनों में ही होता है। तेरे होने से है कोई जो घर मेरा मेरे साथ बसा सकेगा। तू है तो है कोई जो मुझे चाह सकेगा। तेरे होने से है कोई जो मुझे बता सकेगा कि मैं हूँ मोहब्बत के लायक बहुत, कि मैं हूँ मोहब्बत के लायक बहुत। तेरे होने से है कोई जो मुझे ये बता सकेगा। तू है तो लगता है कि है कोई जो मुझे चाह सकेगा।